अस्सलाम वालेकुम। ये 4 घंटों में जनाब बर्फ़ के तूफ़ान की शिद्दत देखने को कितनी बढ़ गई है। अब तक कम से कम 18 इंच ये पड़ चुकी है। गाड़ी के ऊपर कम से कम 12 इंच की तह चढ़ी हुई है। ये हमारी सीढ़ियों का एक स्टेप गुम गया हुआ है बर्फ़ के अंदर।